सो है फ्रेंड्स, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब मस्त होंगे। तो दोस्तों, मैं अभी जा रहा हूँ गेहूँ काटने के लिए। तो आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे गेहूँ काटते हैं और बहुत सारी चीजें आप लोग को दिखाने वाला हूँ। तो बस आप लोग वीडियो में लास्ट तक बनिए। ये देखो मतलब दोस्तों, देखो गेहूँ पक गया है। सारा गेहूँ मतलब चारों तरफ दोस्तों गेहूँ पक चुका है। अब दोस्तों ये दिन ऐसा होता है ना, तो सब लोग खेत में ही मिलेंगे आप लोगों को। कि जैसा कि दोस्तों आप लोग इस वीडियो में देख सकते हो, ये देखो सब लोग दोस्तों खेत में ही है। तो मैं भी जा रहा हूँ खेत में। और ये है दोस्तों हमारा गांव। और ये देखो दोस्तों, इस पेड़ पर दोस्तों कितना सिरफल लगा है, देखो। और सुबह दोस्तों ऐसा लग रहा था ना, मौसम देखकर लग रहा था कि दोस्तों बारिश होगी। तो दोस्तों बारिश तो नहीं हुई। अगर दोस्तों बारिश हो जाएगी तो समझ लो सब किसानों का फसल नुकसान हो जाएगा। और ये देखो दोस्तों, मम्मी और दीदी पहले ही पहुंच चुके हैं गेहूं काटने के लिए। देखो दोस्तों कैसे फंसा है। लेकिन एक चीज है दोस्तों, आने के बाद दोस्तों गेहूं गिर गया नीचे, देखो। तो अभी देखो दोस्तों, एक मिनट, ये पहले मास्क निकाल लेता हूँ। अभी हमको दोस्तों यहाँ पे आए हुए 2 घंटा हो गया। अब देखो 2 घंटा में कितना खेत कटा है, ये देखो। इधर सारा भी लगा है। तो अभी इस खेत को हम लोग काट चुके होते हैं, लेकिन दोस्तों ये देखो गिर गया है ना। एक तरफ से दोस्तों गिरा होता है ना, तो इसको हम काट देते हैं। लेकिन दोस्तों चारों तरफ से गिरा है ये, इसलिए दोस्तों काटने में थोड़ा दिक्कत हो रहा है। तो दोस्तों काटते काटते हम लोग को प्यास लग गई है। और दोस्तों पानी भी हम लेकर आए हैं। दोस्तों लगता है आज नहीं कट पाएगा, फिर अब कल आना पड़ेगा काटने के लिए। जितना कटेगा उतना काट। तो दोस्तों मम्मी जा रही है घर खाना बनाने के लिए। दीदी और मैं हम लोग अभी काटेंगे। देखते हैं दोस्तों आज कितना कटता है। बाकी रहता है क्या, बाकी दोस्तों होगा तो कल शाम को या सुबह में ही काट देंगे। तो कटाई के दौरान दोस्तों किसान की ज़िंदगी कैसी होती है, सुबह जल्दी उठना और देर रात तक खेतों में काम करना, यही होती है दोस्तों किसान की ज़िंदगी। अभी दोस्तों देखो ऐसा लग रहा है कि दोस्तों रात में बारिश आएगी। देखो आप लोग मौसम देखो, इधर बादल भी दोस्तों लगा है। तो आप लोग सोच सकते हैं दोस्तों, अगर दोस्तों बारिश आ जाती है तो अभी दोस्तों गेहूँ जो है ना काटने पर आ गया है। तो अभी आप लोग समझो, अगर बारिश आ जाएगी तो किसानों को दोस्तों कितना बड़ा नुकसान होगा। जो भाई एसी में रहते हैं उनको तो भाई कुछ मतलब फर्क ही नहीं पड़ेगा उन लोगों को। जो किसान है भाई वही दर्द समझ सकते हैं किसान का। अगर दोस्तों बारिश हो गई तो सब कुछ दोस्तों नुकसान हो तो
ये थी दोस्तों गेहूं की कटाई की एक झलक। आपके इलाके में दोस्तों कटाई शुरू हुई है या नहीं, कमेंट में बताओ। और दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी हो ये भी कमेंट में आप लोग बताना। अच्छी लगे दोस्तों वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों इस वीडियो को अपने अपने किसान भाई तक जरूर शेयर करना। मिलते हैं दोस्तों का नई वीडियो में। जय जवान जय किसान।